नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही यूज़फुल वीडियो होने वाला है। हम यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट के बारे में जो भ्रांतियाँ हैं उसको यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं और उनका एक्चुअल समाधान क्या होने वाला है। कुछ लोगों में ने हमसे पूछा कि जो है टाइपिंग हम करते हुए में करें या फिर मंगल फ़ॉन्ट पे करें। तो हम आपको बता दें कि मंगल फ़ॉन्ट इज़ द बेस्ट, क्योंकि मंगल फ़ॉन्ट सभी सरकारी विभागों में अब कार्य करना शुरू कर दिया है और आपको भविष्य में हो सकता है केवल मंगल फ़ॉन्ट पे टाइपिंग के लिए एग्ज़ाम्स में बुलाया जाए। तो ज़्यादातर वैकेंसीज़ में मंगल फ़ॉन्ट के लिए ही बुलाया जाता है। हालांकि कुछ में कृतिदेव को भी इंक्लूड किया जाता है, जैसे कि जूनियर असिस्टेंट भर्ती में कृतिदेव को भी इंक्लूड किया गया है। तो इसलिए आपको मंगल फ़ॉन्ट पे टाइपिंग करनी चाहिए। दूसरी भ्रांति यह होती है कि कीबोर्ड कैसा यूज़ करें टाइपिंग में और वहाँ पे कैसा मिलेगा। तो आप जो कीबोर्ड वहाँ देखने वाले हैं बहुत ही अच्छे लेवल का कीबोर्ड देखेंगे और इतना सॉफ्ट होगा कि जो है बहुत ही सॉफ्ट यहाँ पे कीबोर्ड देखने को मिलता है। और आप घर पे हार्ड कीबोर्ड पे अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप एग्ज़ाम के पहले 10-15 दिन सॉफ्ट कीबोर्ड पर प्रैक्टिस ज़रूर कर लें। और क्योंकि उससे आपको क्या होगा कि आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी रहेगी और आपके हाथ जो है चलने के लिए क्लियर हो जाएंगे वहाँ पे कीबोर्ड पे। और यहाँ पे आपको चेयर भी अच्छी खासी मिल जाती है। कोई लोग कहते हैं कि चेयर अच्छी नहीं मिलती, चेयर भी अच्छी मिल जाती है जिसको आप एडजस्ट कर सकते हैं ऊपर नीचे या फिर दाएं बाएं, चाहे जहाँ, क्योंकि उसमें व्हील होते हैं चेयर में और उसको जो है ऊपर नीचे किया जा सकता है। कीबोर्ड अच्छी क्वालिटी का मिलने वाला है। और कुछ लोगों में एक सवाल था कि क्या बैक स्पेस काम करेगा। जी हाँ, बैक स्पेस काम करता है और बैक स्पेस किस हद तक काम करता है वो भी हम दिखाते हैं। क्योंकि कुछ बैक स्पेस जो होते हैं, एक जैसे कनिष्क लिखा आपने, कनिष्क में कोई गलती है, लिख रहे हैं स्पेस नहीं दिया, तो आप कनिष्क को ही मिटा सकते हैं। लेकिन कुछ बैक स्पेस हो तो उसमें सभी को मिटाया जा सकता है। आप यहाँ से मिटाना शुरू कर देंगे, जैसे आपने लिखा कनिष्क सहायक भर्ती 2021, तो आप यहाँ से 21 से मिटाना शुरू करेंगे और यहाँ तक मिटाते हुए आ जाएंगे। तो ये जो है इसमें कीबोर्ड में ये खासियत है इनके टाइपिंग सॉफ्टवेयर में कि आप पूरा मिटा सकते हैं। और ज़्यादातर भर्तियों में आपको पता है कि आप एक शब्द ही मिटाएंगे, क्योंकि इतना टाइम होता नहीं। अगर आप मिटाने पे बैठ जाएंगे तो फिर आपका स्पीड बहुत ही स्लो हो जाएगी। ठीक है, ये हुई टाइपिंग के बारे में बैक स्पेस की बात। ठीक है, और इसमें आपको लेवल कैसा मिलने वाला है। कुछ लोग कहते हैं कि हार्ड लेवल मिलता है, कुछ लोग कहते हैं नॉर्मल इजी लेवल मिलता है। तो हम आपको बता दें कि लेवल जो होता है एक पैराग्राफ की तरह होता है और लेवल ज़्यादा हाई ना होगा ना ज़्यादा इजी होगा, मगर जो एवरेज यहाँ पे आपको मिलने वाला है पैराग्राफ, हिंदी में या इंग्लिश में, दोनों में। अगर आपकी 40 स्पीड हिंदी इंग्लिश में है तो आप ज़रूर 35 स्पीड करके आएंगे, ये हमारा वादा है, अगर आप घर पे इतनी स्पीड ला रहे हैं। और हाँ, कुछ लोगों में भ्रांतियाँ हैं कि क्या इंग्लिश कीबोर्ड में और हिंदी कीबोर्ड में उंगलियां जो हैं फिंगर वो कैसे रखी जाएं, क्या अलग अलग रखनी चाहिए या फिर फिंगर बिल्कुल सेम रखनी चाहिए हिंदी और इंग्लिश में। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो लोग केवल हिंदी टाइपिंग करते हैं तो वो लोग कीबोर्ड पे अपनी उंगलियां अलग रख सकते हैं, मगर जो हिंदी के और इंग्लिश दोनों टाइपिंग करते हैं तो आपको मेरा सुझाव यही है कि इंग्लिश में जैसे आप जे और एफ पर फिंगर रखते हैं तो वही रखें, क्योंकि अगर आप चेंज करते हैं तो आपको उनको समझने में थोड़ा ज़्यादा परेशानी होने वाली है। और कुछ लोग कह रहे थे कि एग्ज़ाम जो है इसका टाइपिंग टेस्ट कम से कम 3 से 4 महीने बाद होगा। तो मैं आपको बता दूं, लॉकडाउन ज़रूर ही लग रहा है, मगर लॉकडाउन में भी इसका टाइपिंग टेस्ट कराया जा सकता है, ऐसा मेरा सुझाव है। क्योंकि टाइपिंग टेस्ट अभी सबके संपन्न हो चुके हैं, तो आप मैक्सिमम 2 महीने समझ लीजिए, मगर मेरे हिसाब से 1.5 महीने ही पर्याप्त होगा आपको मिलने वाला है। क्योंकि
ये पुरानी वैकेंसियाँ हैं और इनको यूपीटीपीएल से जल्द भरने वाला है। तो आप टाइपिंग के लिए लग जाइए और जल्दी से जल्दी इसको टाइपिंग स्पीड इम्प्रूव कीजिए, क्योंकि अगर 1-1.5 महीने में एग्ज़ाम करा लेता है टाइपिंग टेस्ट तो आपको दिक्कत होने वाली है। ठीक है, अगला क्वेश्चन लोगों का है कि क्या टाइपिंग टेस्ट घर पे ही करें या फिर जो टाइपिंग सेंटर होते हैं वहाँ पे जाना ज़रूरी है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास में कहीं पे टाइपिंग इंस्टीट्यूट है या टाइपिंग सेंटर है तो आप वहाँ जा सकते हैं ज़रूर, मगर 1 घंटे के लिए वहाँ आपको टाइम मिलने वाला है, 1-1.5 घंटे 2 घंटे मैक्सिमम। मगर घर पे आप 8-10 घंटे टाइपिंग कीजिए, जिससे आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ने वाली है। ठीक है, और आपको बता दें, अगर आप टाइपिंग टेस्ट के लिए टाइपिंग सेंटर जाते हैं तो थोड़ा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि वहाँ पे आप कई लोगों के साथ में टाइपिंग देते हैं तो आपको थोड़ा लगता है कि हमारी स्पीड बढ़ रही है, घट रही है, तो आप अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। मगर कुछ लोगों को घर पे ही टाइपिंग करने के लिए सलाह देता हूँ, क्योंकि इसमें कोरोना काल है, लॉकडाउन की स्थिति है और वायरस का संक्रमण बढ़ रहा है। अगर आपके पास घर पे ही पूरी व्यवस्था है तो आप टाइपिंग कर सकते हैं। अगर टाइपिंग के बारे में कोई भी आपको सुझाव चाहिए, टाइपिंग कैसे की जाए हिंदी या इंग्लिश में, तो उसके बारे में मैं भी वीडियो लेके आऊँगा। बस आपको कमेंट करना है इसके बारे में कि क्या आपको जानकारी चाहिए। और हाँ, हमारा अगला वीडियो जो होने वाला है, और हाँ, एक थोड़ा भ्रांति एक ये भी है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि टाइपिंग सेंटर कहाँ मिलेगा। तो टाइपिंग सेंटर हम आपको बता दें, लखनऊ के अलीगंज में टाइपिंग सेंटर है, वहीं पे टाइपिंग टेस्ट होगा और वहाँ हर वैकेंसीज के जो यूपीटीपीएल से कराते हैं उसका टाइपिंग टेस्ट वहीं होता है। तो आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, केवल लखनऊ में ही अलीगंज में इसका टाइपिंग सेंटर है, वहीं टाइपिंग होगी। ठीक है, वहीं पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। और अगला वीडियो हमारा जो होने वाला है, टाइपिंग टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे होगा, किन किन डॉक्यूमेंट्स को लेकर जाना अनिवार्य है और क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, इन बारे में हम देखेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।